हेलो दोस्तों, अस्सलामु अलैकुम। अगर आप पोल्ट्री फार्मिंग की जानकारी के बारे में जानना चाहते हैं तो प्लीज़ वीडियो को लास्ट तक ज़रूर देखें। तो दोस्तों, अगर आप पोल्ट्री फार्मिंग की मेडिसिन के बारे में नहीं जानते हैं तो मैं मेडिसिन के बारे में बहुत सारे वीडियो अपलोड कर दिया हूँ, जाइए और देखिए। हमारा चैनल है अफरोज पोल्ट्री फार्मिंग। तो प्लीज़ यह हमारा नया चैनल है, तो एक बार सब्सक्राइब ज़रूर करें भाई, बस आप लोगों की सपोर्ट है। तो देखिए, हर तरह की जानकारी अफरोज पोल्ट्री फार्मिंग पर अपलोड कर दिया हूँ, जाइए और देखिए।